डिलीट करा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मौसम अपडेट मध्य प्रदेश यूट्यूब चैनल पर। बात करेंगे मध्य प्रदेश के मौसम के बारे में, जिसमें आपको बताएंगे कि आगामी 24 घंटों के दौरान मध्य प्रदेश का मौसम कैसा रहेगा, कहां पर कैसी बारिश की संभावना है, उसके बारे में आपको जानकारी देंगे। अगले 24 से 48 घंटों के दौरान मध्य प्रदेश के कई जगहों पर अच्छी खासी बारिश की संभावना है। कई जगहों पर तेज हवाएं चलने की संभावनाएं भी बन रही है, उसके बारे में भी आपको अपडेट करेंगे। और आने वाले 4 से 5 दिनों के दौरान संपूर्ण मध्य प्रदेश के क्षेत्रों पर मौसम बदलेगा। कई जगहों पर भारी वर्षा की संभावनाएं बन रही है, उसके बारे में भी आपको जानकारी दी जाएगी। तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें ताकि आपको पूरी जानकारी समझ में आए। चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें ताकि रोजाना आपको मध्य प्रदेश की मौसम जानकारी समय पर मिलती रहे। फिलहाल मध्य प्रदेश के कुछ इलाकों पर तेज हवाओं के साथ हल्की मध्यम कुछ तेज बारिश की गतिविधियां जारी हैं। कई जगहों पर भारी वर्षा की गतिविधियां यहां पर रिकॉर्ड की जा रही हैं, जिसमें खासतौर पर जो नीमच, मंदसौर, रतलाम, उज्जैन के क्षेत्रों पर पिछले 24 घंटों के दौरान हल्की खंड वर्षा की गतिविधियां हुई। आज रीवा, सिंधी, सिंगरौली, उमरिया, शहडोल के क्षेत्रों पर भी कुछ हल्की मध्यम दर्जे की बारिश की गतिविधियां हुई। अगले 24 घंटों के दौरान भी दक्षिणी पूर्वी मध्य प्रदेश के क्षेत्रों पर मध्यम तेज से लगाकर कुछ तेज बारिश की संभावना है। कुछ एक स्थानों पर तेज हवाएं चलने की संभावनाएं भी बन रही है। बाकी मध्य प्रदेश के अधिकतर जगहों पर मौसम घने बादलों की आवाजाही के बीच में रहेगा और मानसून वापसी भी उत्तर पश्चिम मध्य प्रदेश के क्षेत्रों पर अगले 24 से 48 घंटों के दौरान होने की संभावना है। तो आगे की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब